नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर अर्पित चोपड़ा जैन की आरोग्य सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी चिकित्सा में आपका स्वागत है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि डॉक्टर अर्पित चोपड़ा जैन की जो सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी चिकित्सा है, इसकी ख्याति न सिर्फ मध्य प्रदेश में बल्कि भारत के कई अन्य राज्यों में भी इसकी ख्याति फैल चुकी है। और कई राज्यों से, मध्य प्रदेश के जो लगे हुए राज्य हैं, इसके अलावा भी अन्य देशों से भी लोग यहाँ पर ट्रीटमेंट लेने के लिए आ रहे हैं। ऐसे ही एक पेशेंट आज हमारे साथ हैं। जी नमस्कार सर, आरोग्य सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी चिकित्सा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जी सर, आपका शुभ नाम? आयुष कुमार गुजराती। कहाँ से आए हैं? बड़वा से। बड़वा से। क्या प्रॉब्लम हुआ था सर आपको? कफ एंड कोल्ड से एलर्जी थी और 6-7 साल से थी ये। 6-7 साल से थी। किस टाइप से एलर्जी होती थी आपको? किसी भी चीज़ से हो जाती थी। इसका कोई क्या अपन बोल सकते हैं, कुछ कारण नहीं था। ऐसा कि ठंडा खाने से या मीठा खाने कुछ से? भी चीज़। कुछ भी चीज़। कभी भी हो मौसम की जाती वजह थी। से? मौसम की वजह से भी हो जाती थी कभी कभी। मतलब कुछ भी हो, कुछ हाँ। भी ठंडा मौसम या ठंडा खाया? मैक्सिमम 12 मंथ्स रहती थी। 12 मतलब ऑल टाइम 12 आपको महीने। सर्दी रहती है। कफ और कोल्ड में क्या क्या चीजें होती है? वो सूखी ज्यादा खांसी छींके या आती है। छींके ज्यादा आती हाँ, है? नाक ज्यादा खांसी? रहती थी और छींके भी बहुत ज्यादा आती थी। परेशान हो जाता था मैं। ओके। खांसी टाइप कुछ होता था? नहीं, खांसी तो कुछ भी नहीं आती थी। इसके अलावा कुछ और सिम्टम्स? सर दर्द करना या सर सीने दर्द में होता दर्द था। करना, इस टाइप? सर दर्द होता था, सीने में तो कुछ भी नहीं, दर्द नहीं होता था। नहीं, छींकने की वजह से बहुत ज्यादा छींके दर्द छींके होता आई थी। हाँ। और सर बहुत भयंकर दुखने लग जाता था। अच्छा, सर बहुत ही दर्द बहुत होता हाँ। था आपका, छींके आती थी और आपकी नाक बहुत ज्यादा, मतलब लिक्विड पानी जो है वो लिक्विड बहुत ज्यादा आ होता रहा था। ओके। आपने अभी 1 साल सर के यहाँ पे ट्रीटमेंट करवाया है। 1 साल में कितना फर्क नजर आया है आपको? 65% आई थी। लाइक सिम्टम्स आप बता सकते हैं कि पहले जो थे पहले उसमें अभी छींके कितना बहुत- सुधार है? छींके बहुत ज्यादा आती थी, अभी तो बहुत कम हो गई है। बहुत कम है, जैसे पहले 12 महीने का पूरा। हाँ। अभी किस किस टाइम पे अभी है? भी मतलब कभी भी हो जाती है सर्दी, बाकी बहुत कम होती है। बहुत कम। मैक्सिमम टाइम कितना लगता है? मैक्सिमम टाइम मैम 1 डे। एक ही दिन की? हाँ, एक ही दिन ओके। की। सिर्फ ठंडे की वजह से या मतलब नॉर्मली ऐसे नॉर्मली ऐसे भी हो जाती है? हाँ। ऐसा जरूरी नहीं कि आप नहीं, ठंडा ठंडे से खाएंगे भी तो ही हो? नॉर्मली कभी भी हो जाती है। कभी भी हो जाती है। अभी अभी ऐसा है कि कभी भी हो रही है या फिर सिर्फ ठंडा खाते हैं तब अब तभी हो रही है अब? मैम अभी भी कभी भी किसी भी प्रकार से हो जाती है। आज ही सुबह हो गई थी पर हाँ। अभी सही हो गई है। चलो जी, ये अच्छी बात है कि पहले 12 मंथ थी, अब 12 मंथ नहीं रहती है। हाँ। एक आध दिन होती है, बस एक ही दिन के लिए हाँ। होती है। तो बहुत जल्दी जल्दी आप रिकवर होते जा रहे हैं। Yes. हो सकता है 3-4 महीने में पूरी तरह से खत्म हो जाए आपकी एलर्जी की प्रॉब्लम। यही हम प्रार्थना भी करेंगे बाबा महाकाल से कि जल्दी से आप स्वस्थ हो जाएं और दोबारा से हमसे मिलें जब आप पूरी तरह से स्वस्थ हो। और अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर, डॉक्टर अर्पित चोपड़ा जैन की आरोग्य सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी चिकित्सा पर इतना विश्वास दिखाने के लिए और उसे अपनाने के लिए। साथ ही बहुत बहुत बधाई आपको कि आपने अपनी जो एलर्जी की प्रॉब्लम है उसको 65% हरा चुके हैं आप। बस थोड़ा बहुत है, वो थोड़े टाइम में ठीक हो जाएगा। धन्यवाद सर, हमारी यही शुभकामनाएं। जल्दी से आप स्वस्थ हो जाएं, आप एक खुशहाल जीवन यापन करें आगे जाकर। बहुत बहुत धन्यवाद सर। अभी सर के लिए कुछ कहना चाहेंगे आप? मैम सर के कोर्स से मुझे बहुत रिलीफ भी हुआ है और मैं आगे भी मतलब इसको रिलीफ देना चाहता हूँ, कोर्स को आगे भी आप कंटिन्यू करके कंटिन्यू करना पूरी तरीके से बीमारी को हराना Yes, चाहते हैं। सर के लिए कुछ मैसेज देना चाहेंगे? मैसेज किया हमने। सर के लिए जैसे थैंक यू मैसेज हो सकता है, या जो पेशेंट परेशान है इन चीज़ों से, सर को आके दिखा सकते हैं, इस टाइप से कुछ। मैंने बड़वा में बहुत सारे जनों को सजेस्ट किया था कि आप सर के पास जाइए। 2-3 कैंसर पेशेंट्स भी थे और उनको भी रिलीफ हुआ था जी। वो यहाँ पर आ चुके हैं और सर को मैं थैंक यू कहना चाहूंगा क्योंकि मैं इससे बहुत परेशान हो गया था मेरी एलर्जी से। ना तो पढ़ पाता था ना कुछ कर पाता था। बिल्कुल। इसलिए मैं सर को थैंक यू कहना चाहूंगा। जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर। नमस्कार। हमारा पता है डॉक्टर अर्पित चोपड़ा जैन, आरोग्य सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी क्लिनिक, जंजीरवाला चौराहा, न्यू पलासिया, इंदौर।